मुजफ्फरनगर में कांवड़ यात्रा की तैयारियों के बड़े बड़े दावों के बीच मंगलवार सुबह हुई बारिश ने प्रशासन और लोक निर्माण विभाग यानी पीडब्ल्यूडी की तैयारियों की पोल खोलकर रख दी। रुड़की चुंगी से गुरु राम राय स्कूल तक करीब 500 मीटर लंबा कांवड़ मार्ग 1.5 से 3 फीट तक पानी में डूब गया। सड़क तालाब में बदल गई, जिससे वाहन चालकों, स्थानीय लोगों और राहगीरों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ा। यही वह प्रमुख मार्ग है जहां से हर साल लाखों शिवभक्त कांवड़िए शहर में प्रवेश करते हैं। ऐसे में पहली ही तेज बारिश में जलभराव ने तैयारियों पर गंभीर सवाल खड़े कर दिए हैं। स्थानीय लोगों का कहना है कि रुड़की रोड पर जलभराव की समस्या कोई नई नहीं है। वर्षों से नालों की ऊंचाई सड़क से अधिक होने के कारण बारिश का पानी नहीं निकल पाता और सड़क झील बन जाती है। उनका आरोप है कि हर साल निरीक्षण होते हैं, लेकिन स्थायी समाधान नहीं किया जाता। भारतीय किसान यूनियन टिकैत के युवा जिला अध्यक्ष ठाकुर गुलबहार राव ने भी प्रशासन पर सवाल उठाते हुए कहा कि वह पिछले 3 वर्षों से इस समस्या को उठा रहे हैं, लेकिन कोई ठोस कार्रवाई नहीं हुई। उनका कहना है कि यदि कांवड़ यात्रा के दौरान इसी तरह बारिश हुई तो लाखों शिवभक्तों को परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। वहीं मामला सामने आने के बाद पीडब्ल्यूडी की टीम अधिशासी अभियंता अनिल राणा के नेतृत्व में मौके पर पहुंची। टीम ने रुड़की रोड से लेकर पुरकाजी स्थित उत्तराखंड बॉर्डर तक निरीक्षण किया और अधिकारियों को जल निकासी की व्यवस्था सुधारने तथा क्षतिग्रस्त सड़क को तत्काल ठीक कराने के निर्देश दिए। अब सवाल यह है कि क्या कांवड़ यात्रा शुरू होने से पहले इस समस्या का स्थायी समाधान होगा या फिर लाखों कांवड़ियों को जलभराव के बीच सफर करना पड़ेगा। ऐसी ही हर बड़ी खबर के लिए जुड़े रहिए न्यूज़ 28।